हेलो दोस्तों, वेलकम टू अवर यूट्यूब चैनल शरीफ मेडिसिन्स। आज हम बात करेंगे कि 1 महीने से लेकर 10 महीने के बच्चे को सर्दी, खांसी, बुखार हो तो उससे कैसा ठीक किया जाता है। तो चलिए शुरुआत करते हैं दोस्तों। जैसे किसी बीच हो बच्चे को खांसी हो तो उसे मुकोलेट ड्रॉप दीजिए। इसको 1 ml 2 टाइम या 3 टाइम भी दे सकते हैं। तो ये इसकी खांसी है ना, वो तुरंत ठीक हो जाती है। और जिस और सर्दी के लिए आप सॉल्वेंट कोल्ड AF ड्रॉप मंगा सकते हो, जो कि एप्का कंपनी बनाती है। ये स्टैंडर्ड रहती है। तो सर्दी के लिए आप सॉल्वेंट कोल्ड AF डालिए। इसे भी 1 ml 2 टाइम दीजिए। ये जो सर्दी है ना, वो ठीक हो जाती है। और बुखार रही तो जैसे 99 या 1.5 रही तो 3 ml से 1 ml 4 टाइम डालिए। अगर बुखार 99 है तो 1 ml 2 टाइम या 3 टाइम डाल सकते हो। P100 ड्रॉप आती है बुखार की, जो वो अपेक्स कंपनी बनाती है, बहुत ही अच्छी होती है। तो इससे और साथ ही साथ आप बुडोकाट और हाइपरनाप भी लगाइए। तो ये आपकी जो बच्चे की समस्या है, मुश्किल है, वो 2-3 दिन में हल हो जाएगी। चलिए, शुक्रिया। ऐसे ही वीडियो पाने के लिए शरीफ मेडिसिन सब्सक्राइब टू अवर यूट्यूब चैनल।